सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। थंबनेल तो देख के आप लोग समझ गए होंगे कि कुछ फिलहाल तो घूमने फिरने का वीडियो नहीं है। मैं बस अपना जो कैमरा था उसके ऊपर बहुत दिन से मॉडिफिकेशन कर रहा था। तो फिलहाल अभी रिसेंटली मैं थोड़ा सेटिस्फाई हुआ अपने मॉडिफिकेशन से। मतलब पहले तो मैं उसके ऊपर कुछ भी कितना भी कॉटन या फिर जो मतलब विंड नॉइज़ को रिफ्लेक्ट कर पाए वैसा कुछ भी जितना भी यूज़ किया कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। तो उसके बाद मैंने कुछ 2-3 वीडियोस देखा जहाँ पे बोल रहे थे कि आप वायर काट दो, वायर काटा दूसरा माइक उसके साथ अटैच कर दो। फिर मैंने सोचा वायर की काटूँ, मैंने पूरा माइक ही रिप्लेस कर दिया। मतलब जो SJ कैम का जो मतलब जो क्या बोलते हैं जो ब्लैक कलर का जो स्पॉन्ज है, क्या बोलते हैं उसको, जैसे मेरा नाम याद नहीं आ रहा है अभी। तो मैंने पूरा उसको निकाल दिया। देन उसको निकालने के बाद पहले मैंने एक 400 रुपीज़ का कुछ माइक आता था उसको ख़रीदा। तो उसको ख़रीदने के बाद मैंने SJ कैम का जो माइक आता है उसको मतलब वहाँ से माइक निकाल दिया। जो 400 रुपये का खरीदा था उस माइक को वहाँ पे सोल्डरिंग करके लगा दिया। तो उसका भी मैंने ट्राई किया, मतलब थोड़ा अच्छा आया, क्योंकि जो SJ कैम का माइक था अगर आप 20 स्पीड से पार हो जाएंगे ना तो उसका बड़ा आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। तो वो जो माइक था लगभग 40 स्पीड के बाद उसका वैसे ही मतलब नॉइज़ आना शुरू हो जाता था। तो मैंने थोड़ा सोचा कि महंगा माइक है इसलिए वो ज़्यादा नॉइज़ कैप्चर कर रहा है, क्योंकि उसका जो साउंड जो कैप्चर करने की क्षमता है उसका ज़्यादा था। तो मैंने सिंपली रोड साइड पे इधर से एक दुकान था, मैंने वहाँ पे गया। तो वहाँ से मैंने सस्ता वाला माइक उठाया जिसका प्राइस था 120 रुपया। मैंने उसको बोला भाई मैं 80 रुपये दूँगा। फिर उसने बोला नहीं भाई 110 रुपया। मैंने बोला भाई मैं 80 रुपये दूँगा। फिर उसने 100 रुपये में मान गया। मैंने बोला ठीक है जाने दो, 90 रुपये दिया मैंने उसको फिलहाल। तो वो माइक लिया मैंने। उसको जब मैंने ट्राई किया मुझे बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला, क्योंकि अभी जो आप लोग देख रहे हैं मैं 50 के प्लस स्पीड में जा रहा हूँ और आप मेरा वॉइस सुन पा रहे होंगे कि कैसा आ रहा है वॉइस। मैंने इतना भी ध्यान नहीं दिया था कि यार वॉइस कैसे आ रहा है। जो मैं पिछला वीडियो गया था अलीबाग जो वहाँ का वीडियो में मैंने देखा कि मैं अप्रोक्स 50, 60, 70 स्पीड में जा रहा हूँ और मेरा वॉइस जो है बहुत अच्छे से आ रहा है। मतलब बिल्कुल नहीं आएगा इससे अच्छा कि थोड़ा बहुत अच्छा आ रहा है। मुझे ही पता है कि चाहे वो कितना अच्छा माइक हो जाए, अगर आप लोग 70-80 स्पीड पहुँच जाएंगे ना तो वो तो विंड कैप्चर कर ही लेगा। तो इसके बाद मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि कैसे मैंने किया वो काम, मतलब कैसे निकाला। मतलब नॉर्मल तो आप उस माइक का जो ऊपर ना एक कवर होता है ब्लैक कलर का, वो कवर को निकाल नहीं पाएंगे। तो मैंने क्या किया ना, वो कवर थोड़ा सा ऐसे हल्का सा ठोक दिया तो वो ऑटोमेटिक पूरा निकल गया। इनफैक्ट मैं आपको स्क्रीन पे भी दिखा दूंगा कि कैसे मैंने उसको निकाला। तो आप वहाँ से आराम से देख के पता कर सकते हैं कि किस तरह से निकालना है, क्या करना है। और रही बात सोल्डरिंग का, तो सोल्डरिंग तो भाई बहुत सस्ता ही आता है, मतलब 20-30 रुपये में हो जाता है। फिलहाल पहले तो जब मैं बचपन था iPod जो आता था ना, सिर्फ MP3 प्लेयर था वो, तो वो 10 रुपये में सोल्डरिंग कर देते थे। अभी साला हरामखोर सब साला 30 रुपये बोल रहा था मेरे को और मेरे से 30 रुपये दिया। अभी उस टाइम मैं बार्गेनिंग नहीं कर पाया। तो लेट इट, मैं तो फिर बहुत हैप्पी हूँ क्योंकि फाइनली जो मतलब SJ कैम का जो माइक का प्रॉब्लम था ना वो तो सॉल्व हो गया। अब कुछ इशू नहीं, क्योंकि मतलब पहले मैं क्या था ना, हेलमेट में मतलब राइडिंग कर रहा हूँ तो मैं या तो कुछ म्यूज़िक लगाता था या फिर मैं कुछ नहीं बोलता था। अब मैं कुछ बोल सकता हूँ, मतलब जैसे लाइव रिएक्शन, जैसे ये बस वाला भाई मेरे को रास्ता दे दे भाई साहब, मतलब इस टाइप का मैं अभी रिएक्शन दे सकता हूँ वीडियो पे। फिलहाल तो मेरे को ठोका नहीं, मैं वहाँ से यूटर्न लेके निकल जाऊँगा। अभी इतना बस मैं मतलब घूमने के लिए किधर नहीं आया था, ये वीडियो बनाने के लिए बाहर निकला था, वरना मैं बाइक तो फिलहाल निकालता नहीं हूँ अभी। और ट्रक मामा को जाने दो, बेचारा ठोक देंगे तो मैं अगला राइड पे नहीं जा पाऊँगा। और रही बात अगले राइडिंग के अपडेट के बारे में, तो इस संडे है मीटअप। मतलब बस डिस्कशन होगा कि क्या क्या डेवलपमेंट करना चाहिए अपने क्लब में और अगला डेस्टिनेशन क्या होने वाला है। देन मैं भी अगला संडे या फिर अगला संडे नहीं हुआ तो आई थिंक कि जनवरी 26 में तो एक राइड हो ही जाएगा। ऊपर से अभी कोविड का माहौल बहुत बढ़ रहा है। आई डोंट नो कब गवर्नमेंट बोल दे कि भाई साहब आज के बाद घर से ना निकलना। यहाँ पिछले बार तो पूरा वाट लग गया था, मेरा सब कुछ चला गया, जॉब वॉब सब चला गया। थैंक गॉड
लिटरली मैं 2021 में बहुत कुछ खोया है, अपने कुछ चाहने वाले पर्सन्स को खो दिया, बहुत सारे फ्रेंड्स को खो दिया मैंने, बट मैंने दो चीज़ बहुत अच्छा हासिल किया। एक अपना मतलब मेरे को जिस टाइप का जॉब रिक्वायरमेंट था मैं उस टाइप का जॉब एक मिला, भले ही साला सैलरी कम मिले। नंबर 2 मुझे अपना ड्रीम बाइक मिल गया। मैंने कसम खा लेते कुछ भी हो जाए मैं 2021 जनवरी में खरीदूँगा बाइक, और मैं फाइनली खरीद भी लिया, थैंक्स टू माय सिस्टर जिन्होंने मुझे बहुत मदद किया। तो फिलहाल तो आज के सफ़र में इतना ही, बाकी मिलेंगे आप लोगों को संडे की वीडियो में। मतलब मैं संडे जाऊंगा तो वो वीडियो आप लोगों को लगभग मंडे ट्यूसडे के अंदर मिल ही जाएगा, क्योंकि एज यूजुअल यू नो कि मेरा ब्लॉगिंग बस शौक से कर रहा हूँ, अदरवाइज़ कुछ नहीं। फुल टाइम जॉब मेरा सब कुछ है, और वीडियो पर तो इतना व्यू आता नहीं कि मैं थोड़ा खुश हो जाऊँ। फिलहाल इस बार का अलीबाग व्यू मतलब अलीबाग का जो वीडियो उसमें थोड़ा उम्मीद मेरा टिका हुआ है, और देखते हैं कि उसमें कैसा मतलब व्यू आ रहा है। मैं जो बोला था माइक मैंने लिया था, मैं माइक लिया था इधर से ही। सो फिलहाल तो आज के सफ़र में इतना ही, बाकी मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा, टेक केयर।